तो अगर आपकी वॉशिंग मशीन भी इतना ज़्यादा शोर मचा रही है तो उसे घर पे ही कैसे ठीक करें वो अभी आपको मैं बता देता हूँ। और ये इसमें जो कपड़ा सुखाने वाला ड्रायर है उसमें ही आवाज़ आ रही है, ये देखिए कैसे शोर हो रहा है। इसे ठीक करने के लिए वॉशिंग मशीन के पीछे का ढक्कन है उसे उतार लें, और ये ड्रायर है उसकी मोटर है, और यहाँ से ऊपर जो ब्लैक कलर की आपको दिख रही है ये इसकी सील है जो कुछ लंबे टाइम तक यूज़ करने के बाद में सूख जाती है, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आती है। तो यहाँ पे आप कोई भी ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। मैं जो यूज़ कर रहा हूँ वो है सिलाई मशीन का ऑयल। यहाँ पे आप कोई भी लुब्रिकेशन यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। इसे लगाने के बाद में आप हाथ से थोड़ा थोड़ा इसे घुमा दें ताकि जो भी ऑयल आप लगा रहे हैं यूज़ कर रहे हैं वो सील पे चारों तरफ से एक सा लग जाए। ऑयल लगने के 30 सेकंड बाद आप इसे चला के फिर आप चेक कर सकते हैं। देखिए मैं आपको चला के चेक कराता हूँ ये प्रॉब्लम सोल्व हुई या नहीं हुई। देखिए मैं इसको चला रहा हूँ। देखिए कितना ज़्यादा स्मूथ हो चुका है, और इसमें जो टर की आवाज़ आ रही है वो इस बटन की आ रही है। इस बटन के अंदर मीटर लगा होता है, वो ऐसे घूमता है तब आवाज़ आती है, और बटन जब आप बंद कर दोगे तो ये जो आवाज़ है वो बंद हो जाएगी। तो मैं आपको दिखा दूंगा, ये देखिए कितनी ज़्यादा स्मूथ हो चुकी है, कोई भी नॉइस कोई भी आवाज़ इसमें नहीं आ रही। देखिए मैं बटन को बंद कर देता हूँ, और अब देखिए कितना ज़्यादा स्मूथ हो चुका है विदाउट नॉइस। इसमें कोई भी नॉइस नहीं आ रही, आवाज़ नहीं आ रही, पूरा परफेक्ट ये चल रहा है। पहले बहुत ही ज़्यादा आवाज़ कर रही थी, और ये देखिए कितना स्मूथ हो चुका है। एक प्रॉब्लम और है, उसका मैं आपको सॉल्यूशन इसी वीडियो में दे देता हूँ। अगर आपके वॉशिंग मशीन से पानी ऑटोमेटिक बाहर निकल रहा है तो उसके लिए आपको क्या करना है वो अभी आपको मैं दिखा देता हूँ। देखिए इस वाल को मैं खोल रहा हूँ। इस वाल को ऐसे क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज अगर आप घुमाएंगे तो ये खुल जाएगा, और खुलने के बाद में देखिए इसमें जो ऑटोमेटिक पानी बाहर निकलता है वो प्रॉब्लम सिर्फ इसी से ही आती है, इसके अलावा इसमें और कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। देखिए इसको बाहर निकालने के बाद में ये जो रबड़ की जो सील लगी होती है यहाँ पे कपड़े का जो कपड़ा है उसके धागे वगैरह जो है वो यहाँ पे इस पे चिपक जाते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पे गैप बन जाता है, और उसी गैप से पानी धीरे धीरे बाहर निकल जाता है। आपको क्या करना है, एक डिब्बे के अंदर पानी लेना है और इसको अच्छी तरीके से क्लीन करना है। क्लीन करने के बाद में आप दोबारा इसे लगा लें, और उसके बाद में अच्छे से इसकी चूड़ियों को कसें। अगर उसको टेढ़ा मेढ़ा ना कसें वरना ये दोबारा लीक हो जाएगा। तो अच्छे से कसें, और उसके बाद में आपका पानी जो ऑटोमेटिक बाहर निकल रहा है वो प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर सकते हैं। थैंक यू।